दोस्तों, साइड में चल रही वीडियो को जरा ध्यान से देखिए। पहले छतरपुर मध्य प्रदेश, अब रायगढ़ उड़ीसा। ये निर्दयी सरकार आदिवासियों को उनके हक से वंचित कर रही है, उनके हक को छीन रही है। हर जगह ये आदिवासियों को उनके घर से निकाल रही है। अब रायगढ़ डिस्ट्रिक्ट में इन निर्दयी पुलिस वालों को देखो, जो बच्चों को, बुजुर्गों को, माता को, बहनों को बुरी तरीके से पीट रही है। और इनका कसूर कितना है? केवल इतना कि ये चाहते हैं कि इनकी घरों पर, इनके काम करने की जगहों पर माइनिंग ना की जाए। लेकिन ये निर्दयी सरकार अपने बड़े बड़े उद्योगपति अडानी अंबानी को फायदा पहुंचाने के लिए इनकी जमीनों में माइनिंग की परमिशन दी हुई है और वे इस परमिशन के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे हैं, जिनको बुरी तरीके से पुलिस के द्वारा पीटा जा रहा है, मारा जा रहा है। रायगढ़ डिस्ट्रिक्ट में बहुत ही बुरी तरीके से इन आदिवासी समुदाय के लोगों को बहुत ही ताड़ित किया जा रहा है, बहुत ही मारा पीटा जा रहा है। मैं इसका बहुत ही विरोध करता हूं और इस निर्दयी सरकार से अनुरोध करता हूं कि जरा सा अपनी शर्म का पर्दा हटाओ और अपने इन बड़े बड़े उद्योगपति को फायदा पहुंचाने के चक्कर में इन मासूम आदिवासियों की जिंदगी से मत खेलिए।